बार बिग बॉस में हमें कई सारे किरदार देखने को मिले, जैसे लड़ाई, झगड़ा, उदासी, चिड़चिड़ापन और मुझे अपने घर जाना है। ये तो घर चली गई। यही नहीं, अभी और सुनिए। बेईमानी, बदतमीजी, दादागिरी और बैगन। और आखिरी में सोते सोते हॉरर एक्सपीरियंस। अरे चुड़ैल दीदी, 22 जनवरी आने वाला है।